राम राम दोस्तों। सुबह के 4:30 बजे हुए हैं और ये मशीन के अंदर सांप घुस गया है। तो जैसे आपको एरो दिख रहा है, इसके सामने आपको सांप दिख रहा होगा। पता नहीं कौन सी प्रजाति का है। चलो इसको निकालते हैं और इसको अभी पकड़ने जा रहे हैं। और दोस्तों ये पकड़ लिया है। देखिए दोस्तों, और ये आप बताओ देख के कि कौन सी प्रजाति का ये सांप है और ये जहरीला है कि नहीं है जहरीला। दोस्तों इसको एक कट्टे में डाल दिया है। अब इसको कहीं खेतों में छोड़ के आ जाएंगे बाहर। राम राम दोस्तों।